मैं तो आया था कि मिसेज गदीप कौर मजिठिया जो उनकी धर्म पत्नी है वो वकील के कैबिनेट में वेट कर रही तो मैं उनके साथ मिलने के लिए कोई अपना सलाह मशवरा करने के लिए फौरिक तौर पे यहाँ आया था हमारा पार्टी का तो कोई प्रोग्राम है नहीं आप देख सकते हैं पूरी रोड खाली है लेकिन यहाँ इमरजेंसी वाले हालात हैं सारे रास्ते बैरिकेडिंग की हुई है मुझे समझ नहीं लगती कि सरकार करना क्या चाहती है ये इमरजेंसी वाले हालात हर रोज पैदा क्यों किए जाते अभी भी आज भी फोन आ रहे हैं अभी मलुका साहब के साथ मेरी बात हुई तो उनके घर पे चार बजे की पुलिस बैठी है तो उनके घर तो पे बैठी है तो पंजाब में और भी जगह गई होगी तो गवर्नमेंट को किस चीज की पैनिक है घबराहट किस बात की है? मुझे ये नहीं समझ लगती क्या ये हमारा राइट नहीं है कि उनकी वाइफ यहाँ खड़ी है अकेली है सिटिंग एम है, है हमारी क्लीग भी है और कोई आपस में हम जाके वकील के कैबिनेट में बैठ के वेट कर सकते आप कहोगे कोर्ट में नहीं जाओ हम नहीं जाएंगे कोई बात नहीं देखा ना कम्प्लेक्स में आप एंटर नहीं कर पाओगे मैंने तो रिक्वेस्ट किया कहते जी आप बैरिकेड से आगे गाड़ी रोक लो हम बात करके बताते हैं तो अभी तक तो गुआया नहीं लेकिन ये नियत दिखलाती है कि सरकार घबराहट में सरकार को मालूम है कि जो झूठ जो वो फैलाना चाहती थी जो कोर्ट प्रचार करके वो बदनाम करना चाहती थी अकाली दल की लीडरशिप को आज कितने दिन हो गए रिमांड को कोर्ट पे कितना भरोसा अदालत पे पूरा भरोसा है हमें ये केस पहले छोड़े ऑलरेडी ये केस सुप्रीम कोर्ट में पहले ड्रग्स केस जब उनके अगेंस्ट जूठा किया गया था तो सुप्रीम कोर्ट तक इन्होंने जोर लगा के देख लिया वही चीजें अब डिस्प्रपोर्शनेट एसिड के नाम पे नया एफआईआर दर्ज करके फिर वही ड्रामा शुरू कर दिया कोई केस तो ये ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट तक पहले जा चुका है परसेंट पॉलिटिकल मोटिव मोटिवेटडा वन डाटा पॉलिटिक्स है और ये देखो कोई मैं, मैं मैं बस ये दिखाना चाहते हैं कि तो पता नहीं क्या हो गया कि जा ऐसी तस्वीरें जो है वो लोगों को घोरा करने के लिए पेश करेंगे